बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद उमैर वहीद और आप देख रहे हैं हाउ टू एनिमल्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आज की वीडियो उन लोगों के लिए जो अपने घर में रहकर अपनी छत के ऊपर मॉडर्न तरीके से गोट फार्मिंग करना चाह रहे हैं। तो काइंडली वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और इस वक्त मैं ज़ीशान भाई के पास मौजूद हूँ, मॉडर्न तरीके से गोट फार्मिंग कर रहे हैं। तो इनसे मालूमात लेते हैं कि ये आइडिया कहाँ से आया और इस पर जो से हैं खर्च वगैरह कितना हुआ इनका। तो सारी डिटेल वगैरह लेते हैं, तो वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। ज़ीशान भाई, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। अच्छा ज़ीशान भाई, सबसे पहले ये बताइएगा कि ये आइडिया कहाँ से आया आपको? सर ये आइडिया बेसिकली अरसलान भाई हैं लाहौर में। जी जी बिल्कुल तो ये मैं बिल्कुल जी उनको फॉलो किया। सही तो है, उनकी गाइडलाइन के साथ ये जो सा मैंने जितना भी ये तैयार करवाया। ज़बरदस्त है जी, माशाल्लाह। तो सर सबसे पहले ये बताएं कि आपने सेटअप के अंदर जो सी है लकड़ी वगैरह मटेरियल वगैरह ये क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल की हुई हैं? सर ये जो सा इसकी बाउंड्री आप सारी देख रहे हैं, जी जी ये बिल्कुल सारी स्टील की है। सही है, ठीक है। और इसका जो वुडन फ्लोर है ये कीकर की लकड़ी है। सही ठीक है है। और ये नीचे आप जो वेस्ट फ्लोर देख रहे हैं जी, ये स्टील का है। ठीक हो गया, और इसकी मेकिंग भी आप देख सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है सारे काम में, क्योंकि इसमें जो सी है वेस्टेज जमा होती है, स्टे सही करती है। देन हम प्रेशर पंप के साथ इसको पानी मारते हैं और ये सही सारे का सारा जो सा ना ड्रेन होकर नीचे गटर में चला जाता है। सही है। बाकी यार मज़ेदारी की बात है कि इस सेटअप के अंदर स्मेल वगैरह नहीं है। तो ज़ीशान भाई, इसका क्या राज है कि आपके सेटअप के अंदर ना स्मेल वगैरह नहीं है? सर देखें, ये सबसे पहली बात ये है जो एक इसका मेन रोल कह लें, इसको असूल कह लें कि इस मखलूक को जानवर समझने से पहले जानदार समझा जाए बिल्कुल और इनको नीट एंड क्लीन एटमॉस्फेयर दिया जाए जितना कि आप प्रोवाइड कर सकते हैं। सही है, तो गुड हो, माशाल्लाह इनकी हेल्थ जो सी है काफ़ी बेहतर रहती है। ज़बरदस्त यानी सही, कि जो सी है इनको डिजीज़ वगैरह जो सी है उनके खतरात कम हो जाते हैं। सही है। तो ज़ीशान भाई, सबसे पहले आते हैं जी छत की तरफ। छत पे जो है आपने ना चादर वगैरह इस्तेमाल की है। जी। तो आया कि आगे आ रही हैं सर्दियाँ, सर्दियों के बाद आनी है गर्मियाँ। तो गर्मियों में हीट वगैरह तो नहीं होगा ये वाला सेटअप? सर बिल्कुल, ये बेसिकली ये स्टील की चादर है। जी अभी गर्मियों के लिए जो सा इसका प्लान है वो इसके नीचे थर्माकोल की 2 इंच मोटी शीट लगेगी सही जो है, सी हीट को कंट्रोल करेगी और नीचे नहीं आने देगी। और ठीक हो, सर्दियों के लिए जो आप ये सराउंडिंग में देख रहे हैं, सब चारों तरफ देख रहे हैं, अभी जी जी बिल्कुल ये खाली है, यानी सही, कि ओपन है। तो अभी इसके तरपाल लगनी चारों तरफ बाकी है। सही है, वो जब तरपाल लग जाएगी मोटी अच्छे वाली से, तो ये जो सी सर्दी को भी कंट्रोल करेगी। सही है, और इंशाल्लाह जो है गर्मियों में जो सा ये हीट प्रूफ भी हो जाएगी छत इसकी। सही है। यानी कि ये सर्दी और गर्मी में चलने वाला सेटअप है जी जी सर। पूरे साल के लिए, सर सही है, डेफिनेटली देखें, कोई भी काम है उसको मैनेज करना पड़ता है बिल्कुल एक प्लानिंग के तहत। सही है, अगर आपका प्लान बेहतर है ना, तो आपकी फिर मैनेजमेंट भी ठीक है, आप उसको ज़बरदस्त, बहुत अच्छी तरह मैनेज कर सकते हैं। तो ये नहीं कि हमने ये एक सेमी ऑटो बनाकर छोड़ दिया सही तो है, ये खुद ही रन करता रहेगा, नहीं। इसके लिए डेफिनेटली आपको वर्क करना पड़ता है। फिर भी ये देखें जिस तरह की ये सफाई वगैरह है नीचे से, बिल्कुल, अगर वो जो से इनकी वेस्टेज स्टे नीचे करती है तो डेफिनेटली अगर उसको पानी भी मारना वो भी आपकी एक मेहनत है, बिल्कुल ऐसे वो ही है। भी एक आपका काम है जो करना पड़ता है। तो मुझे ये बताएं कि आप जानवरों को चारा कौन सा इस्तेमाल करवा रहे हैं? सर चारे में ऐसा है कि ये देख रहे हैं आप कि 2 ऑप्शंस हैं, जी 2 चॉइसेस हैं। एक तो ये मकई है सही है, और सेकंड वन जो सा है ये अल्फा अल्फा है, जिसको लूसन की है भी बोलते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, अभी ये जानवर पे डिपेंड करता है क्या वो खाना चाह रहा है या ये खाना चाह रहा है, ये इसकी चॉइस पर है। तो सही है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये दोनों चीज़ें रखी हुई हैं और वो बड़े शौक के साथ खा रही हैं। लेकिन ज़्यादातर मैंने देखा है वो ना खुश्क चारा जो है वो इस्तेमाल कर रही हैं जानवर वगैरह ना। सर खुश्क चारा डेफिनेटली जो सी है इसकी ये जो सी इसकी बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है एक एनिमल की, जी जो प्रोटीन्स लेवल हैं सही वो है, अल्फा अल्फा ये में काफ़ी हैं, जो बिल्कुल। इसकी प्रोटीन के लेवल को बेहतर रखती हैं और मेंटेन रखती हैं।
तो सर इसके साथ सब्ज़ चारा डाल इसलिए डालते हैं कि कोई जो से एनिमल जो से उसको पसंद नहीं करते। पसंद से मुराद ये है कि उसको खुराक कम वो इस्तेमाल करते हैं। सही तो है, इनकी चॉइस है, ये भी पड़ा, ये भी पड़ा, ये खा लें या वो खा लें, इन पे डिपेंड करता है। सही है, गुड हो गया। जिशान भाई ये बताइएगा कि जो सी आपने ये फटियाँ वगैरह इस्तेमाल की है, इनके अंदर स्पेस कितनी है और जो सी है चपटी की मोटाई वगैरह कितनी है? सर ये ऐसा है कि इसकी एक चपटी की जो चौड़ाई है जी, वो 3 इंच है सही है, और इसकी मोटाई 1 इंच है। और सही ये है, जो आप गैप देख रहे हैं ये 5 सूत्र है। सही है। तो लकड़ी कौन सी आपने इस्तेमाल की हुई ये है? सर कीकर की है। कीकर की है। तो ये सर आपको एक जो सी है वो कितने की पड़ी है? सर ये एक ही एवरेज में बेसिकली ये है, हमने सारा इकट्ठा माल उठाया था मंडी से। सही तो है। ये तकरीबन 58,000 में ये जो आप देख रहे हैं ये सारा फ्लोर तैयार हुआ है। लकड़ी का सिर्फ? हाँ जी, सिर्फ लकड़ी का जो ये फ्लोर आप देख रहे हैं ये 58,000 में तैयार होगा, इंक्लूडिंग इसकी जो सी लेबर वगैरह। सही है, ज़बरदस्त है। जी ये बताएं कि आपने ब्रीड कौन सी रखी हुई है? सर ब्रीड अभी तो ये इनिशियली स्टेज है, तो सही है। मैंने इस माह की 12 तारीख को ये सेटअप जो सा स्टार्ट किया। तो अभी इनिशियली स्टेज पर स्टार्ट पॉइंट मैंने ये 2 राजनपुर से सर ली है। सही है, ये भी राजनपुर से ली है, लेकिन ये अपने प्रिंट में है। ये एक मक्की चीनी है सर, ये आप सही। देख सकते हैं, ये इसका बेबी है, ये फीमेल है। और ये बीटल ब्रीड है सर, ये ब्रीडर है, सही। ब्रीडर क्वालिटी का, और ये अल्हम्दुलिल्लाह सेल हो चुका है। ये सही है। कल अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाएगा। चलें, अल्लाह खैर रखे। और मुझे ये बताएं कि आप जस्ट शो कर रहे हैं कि सेल परचेज वाला भी काम चल रहा है? सर फिलहाल जो सा एट द स्टार्ट जो सा ना इसको कह लें कि मैं सीख रहा हूँ। सही है, ये एक लर्निंग स्टेज है। सही है, अभी जब इंसान लर्न कर जाता है, सीख जाता है, फिर डेफिनेटली उसको जो सा प्रोफेशनलिज्म की तरफ भी लेकर जाता है। और सेल परचेज जो इंशाल्लाह करेंगे, क्योंकि किसी भी सेटअप को रन करने के लिए उसकी फिनेंशियली का जो टर्नओवर है ना वो होना ज़रूरी होता है। अच्छा सर, यहाँ पे एक और सवाल है। जो सी आपने चादर ये इस्तेमाल की हुई है, तो इसको कोई जंग वगैरह तो नहीं लगेगा? यानी कि प्योर स्टील है, सही है, इसको जंग नहीं लगेगा। तो आप देख भी रहे हैं ये तकरीबन 1 माह हो चला। सही ये है, आपके सामने है, कोई जंग किसी भी आपको स्टेज पे किसी भी जगह पर नजर नहीं आएगा। तो इन्हें यानी फिर भी ये जो सी अपना देख रहे हैं कि ये लोहे की नीचे जो इसकी बाउंड्री है, ये देखिए ये फर्श है। जी जी तो बिल्कुल, ये तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत फिर हो जाता है, जब पानी लगता है तो चांसेस होते हैं बिल्कुल। एनीवे। लेकिन इसको जो सा वो अगर मेंटेनेंस इंसान करता रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा जीशान भाई, मुझे ये बताइएगा कि आपको इसको बनाने में कितनी देर लगी है और खर्चा कितना हो चुका है अभी तक आपका? सर इसको बनाने में तकरीबन 15 दिन मतलब 2 वीक्स लगे थे। सही है, तो खर्चा जो सा सर वो इस पे 3 लाख रुपए आ गया। 3 लाख आ चुका है। इंक्लूडिंग इसकी जो सी थर्माकोल शीट लगनी है सही है, और इसकी जो तरपालें चारों तरफ लगनी है। सही है, ठीक हो गया। ले जी, अगर आप भी गोट फार्मिंग करना चाह रहे हैं मॉडर्न तरीके से अपने घर में रह के अपनी छत के ऊपर, तो आप ज़िशान भाई से भी मालूमात वगैरह ले सकते हैं। तो ज़िशान भाई सबसे पहले ज़ाहिर बात लोग देखेंगे आपकी वीडियो और आपका नंबर मांगेंगे, तो काइंडली अपना नंबर शेयर कर दें। अगर किसी को इन्फॉर्मेशन चाहिए या कोई इस तरह का सेटअप बनाना चाह रहा है आउट ऑफ सिटी में या साहिवाल के अंदर, जी जी तो अपना नंबर शेयर कर दें। सर 0321 जी 6900 जी 810। ठीक होगा। अगर निशान सर मेरा नाम है। सही, ये एनिमल्स अल्लाह ताला की मखलूक है, बिल्कुल हमें इनसे प्यार मोहब्बत का सलूक रवा रखना चाहिए। बिल्कुल, मैंने बहुत सारी जगह पर ऐसा देखा है कि जो इनको जानवर समझते हैं, ये बेचारे बोल नहीं सकते, ये अपने दुख का इजहार नहीं कर सकते, ये जी। अपनी तकलीफ नहीं बता सकते। सही। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात इसलिए बनाया है ताकि वो जितने भी सराउंडिंग में जानदार हैं उनकी फीलिंग्स को समझें, सही। उनकी रिक्वायरमेंट को समझें। तो ये एक बहुत अहम बात है, क्योंकि जो कि हम सब लोगों को समझनी चाहिए जो इस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं। बिल्कुल। मैं फिर अपनी बात को रिपीट करूंगा कि इनको जानवर समझने से पहले जानदार समझा जाए, ताकि इनकी केयर बिल्कुल उसी तरह होनी चाहिए जिस तरह के होने का हक है, सही जिस तरह है, अल्लाह ताला का फरमान है। सही है, ज़बरदस्त है। अच्छा ज़िशान भाई, इस तरह का सेटअप आपने पाकिस्तान में कितने देख चुके हैं और आपका कितने नंबर पे है ये वाला सेटअप? सर पाकिस्तान में मैंने तो सबसे पहले जो देखा था वो अरसलान भाई लाहौर हैं, जी जी, उनके सेटअप देखा मैंने, तो उनके अलावा मुझे कोई ऐसा नज़र नहीं आया। सही है, ठीक मैं होगा। भी मुझे पता चला था कि कराची में भी लोगों ने काफ़ी बनाए हुए हैं, लेकिन मैंने जो देखने की बात है वो सिर्फ अरसलान भाई का देखा।
सही है। तो साहिवाल में तो पहली दफ़ा मैंने आपका ये वाला सेटअप देखा है, अभी फ़िलहाल मैंने और किसी का सेटअप नहीं देखा। साहिवाल में ये फर्स्ट सेटअप है। सही है। तो मॉडर्न गोट फार्मिंग आप इसको कह सकते हैं। बिल्कुल। एक मॉडल फार्म है और इंशाल्लाह डे बाय डे जूं जूं बंदा टाइम पास होता है तो बहुत सी नई चीज़ें जो सी वो सामने आती हैं। बिल्कुल ऐसे उसमें ही है। अगर कोई चेंजिंग भी करनी पड़ती है तो इंशाल्लाह टाइम के साथ साथ इंशाल्लाह उसको इम्प्रूवमेंट लेकर आएंगे। सही है, ज़बरदस्त होगा जी। बाकी दोस्तों अब आपने बताना है कि ज़ीशान भाई का सेटअप आपको किस तरह का लगा है। कमेंट बॉक्स हाजिर है आप लोगों के लिए, अपनी राय का इजहार दें। बाकी कोई भी अगर सवाल रह गया, अगर आप ज़ीशान भाई से करना चाह रहे हैं तो नीचे कमेंट्स कर सकते हैं। ज़ीशान भाई का नंबर ले लिया, आप नंबर पर रब्ता करके इनसे जो भी मालूमात है वो ले सकते हैं। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो काइंडली से शेयर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन उसे लाजमी दबा दें। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अपनी दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।